नमस्ते। हम अपोलो हॉस्पिटल में भर्ती हूँ। मेरा स्टोन का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा था। और मैं डॉक्टर सदब ने मेरा ट्रीटमेंट लिया फिजियोथेरेपी का रिलीफ हॉस्पिटल से। हम अभी बहुत अच्छे हैं। अभी 2-3 राउंड चल के आए, सीढ़ी भी चढ़ के आए। अभी बहुत अच्छे हैं। मेरा सांस का भी प्रॉब्लम नहीं, कुछ भी नहीं है, सब ठीक है।